अरे अरे, क्या हुआ? आप वहाँ क्यों खड़ी हो? यहाँ हो ना। अच्छा, नाराज हो मुझसे इसीलिए वहाँ खड़ी हो दरवाजे के बाहर। आ जाओ, कैंडी दूंगी मैं। कैंडी खाओगी? आ जाओ आ जाओ। सॉरी, अभी सॉरी बोल रही हो ना। तो आ जाओ, क्या हुआ? आ जाओ आ जाओ, बात करते हैं बैठकर। नहीं, चलो कोई बात नहीं। नाराज हो, बात तो करो। देखो इधर एक बार, देखो। हाँ, वेरी गुड, बहुत अच्छे। ओ, इग्नोर कर रहे हो? अच्छा,